Hello student, how are you? I hope you all are fine and good. In standard 4, the second chapter is singular and plural nouns. In last lecture, we are already learned 4 rules of singular and plural nouns, like how to convert singular nouns into plural nouns, right? In this lecture, we are going to learn some new more rules, okay? But before that, we are revise some remaining rules once again. Nouns can be singular or plural depending on the numbers of things they name. Singular nouns name one person, animal, place or things. Singular nouns mein kya aata hai? So, the number of things, kitni cheeze hai, uske upar depend hai. Ki ye singular hai ya plural hai. Agar aapke saamne ek hi box hoga, to aap bologe singular noun, box. So, singular hai. Train, singular, flower, rose, boy, room. But plural nouns name more than one person, animal, place or things. Means ek nahi, usse zyada, more than. So box, agar mujhe, mere samne bahut sare boxes hai. In front of me, there are so many boxes. So I say boxes, not box. Trains, flowers, roses, boys and rooms. Here you see that. If I say any plural nouns, so end of the letter, end of the word, I adding S, right? We follow some rules to change nouns from singular to plural. Let's start. First one, to change some nouns from singular to plural, we only added S at the end. Agar hume koi singular noun ko plural noun mein convert karna hai, to hum kya add karenge? S. Brother, so brothers. Shop. Shops, stick, sticks. Second rule, if the noun ends in a hissing sound means S, SS, SH, CH or X, added ES at the end. Agar koi bhi noun hissing sound ke saath kya hota hai? Finish hota hai. To hum kya add karenge? S, SS, SH, CH or X. Okay. Added ES at the end. Now, agar pitch, to pitch hissing sound ke saath kahan khatam ho raha hai? CH. The last two letter is CH. So, what we are doing? We are adding ES. So, pitches. Agar pitch ka hume plural form chahiye, to hum kya karenge? Pitches. Dress. Double S aa raha hai, to hum kya add karenge? ES. Dresses. Bus. Buses. Now, the next rule, third, if the noun ends in Y and the letter before Y is a consonant, change the Y to I and added ES. Now, ab kya kaha hai? If the noun ends in Y, agar koi bhi noun hai, wo Y ke saath add karta hai, end hota hai, finish hota hai, right? Yahan hum ek example diya hai, boy, B-A-B-Y. So last में क्या आ रहा है? Y. But हमें क्या करना है? Plural form में convert करना है. तो हम क्या करेंगे? And the letter before Y is a consonant. मतलब B, C, D, F, G. अगर Y के पहले कोई भी consonant letters आते हैं. आपको मालूम है, vowels and consonant, you know that. How many letters in vowels? There are 5. A, I, O, U. Vowels को हम क्या कहते हैं? Swar कहते हैं. स्वर में कौन से लेटर्स आते हैं? ए आई ओ यू, राइट? अगर वाई के पहले कॉन्सोनेंट्स हैं, वोवल्स नहीं, कौन से? कॉन्सोनेंट, लाइक बी सी डी एफ जी एच आई. सो वाई बेबी, सो बी ए बी वाई, वाई के पहले क्या है? बी है. सो हम वाई को किस में कन्वर्ट करेंगे? आई में. वी कन्वर्ट इन द आई एंड राइट ई एस. सो बेबी, राइट? Now, the last letter is Y. So, Y convert in the I and we are added ES. So, babies. Lily. So, lilies. Now, fourth rule. If the noun ends in Y and the letter before the Y is a vowel, just add an S. Ab, aapko vowels malum hai, A, I, O, U, right? अगर Y से पहले कौन सा भी लेटर वोवल रहा,
तो हम क्या करेंगे, ओनली एस ऐड करेंगे, क्या करेंगे एस। सो के ई वाई, इसमें वॉवल कौन सा है, ई, राइट, बिफोर वाई इट्स अ ई इज अ वॉवल, राइट। सो वी आर एडिंग ओनली एस, वी आर नॉट चेंजिंग एनीथिंग इन दिस फोर्थ रूल। के ई वाई कीज बॉय, सो बॉयज। कीप इन माइंड इफ द सी एच एट द एंड ऑफ अ नाउन इज अ प्रोनाउंस विथ अ के साउंड, अगर सी एच का साउंड के आ रहा है, एड इन एस इन द एंड टू चेंज फ्रॉम सिंगुलर टू प्लूरल, स्टमक। अब हम बोलते टाइम क्या बोलते हैं, स्टमक। सो द वर्ड इज, वी आर हियर के, बट द रियल इज सी एच, सो वी नॉट स्पीक लाइक दैट की स्टमच, वी आर सेड स्टमक। सो क्या ऐड करेंगे, एस। लेट सॉल्व द एक्सरसाइज, फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट फॉर्म्स ऑफ द नाउन्स गिवन इन द ब्रैकेट्स। आपको क्या करना है, करेक्ट नाउन्स ऐड करने हैं। मिस्टर सूद हैज़ टू, अब मोर देन वन है, राइट, टू कहाँ है, मिस्टर सूद हैज़ टू वॉचेस इन हिज पॉकेट। सेकेंड वन, अनिता हैज़ अ रेड, अ रेड मीन्स सिंगुलर कोई चीज़ है, अ रेड ड्रेस। थर्ड वन, द गार्डनर कट ऑफ ऑल द डेड, ऑल मीन्स ट्रीज में बहुत सारी ब्रांचेस होते हैं, तो ऑल का है सो ब्रांचेस। इन माई ड्रीम द फेरी ग्रांटेड मी अ, सिंगुलर का है, विश। देर आर लॉट्स ऑफ, लॉट्स ऑफ मीन्स बहुत सारे, सो रूम आएगा, नो, एक ही रूम की बात की है, नो, लॉट्स ऑफ, सो रूम्स। इन आवर स्कूल टू बी हेल्दी एंड स्ट्रांग वी मस्ट ईट आवर मील्स रेगुलरली। द बॉयज वेर नॉट अलाउड टू गो आउट आफ्टर ड्रिंक, सॉरी आफ्टर डार्क, दे प्लांटेड मैनी लिलीज इन देयर गार्डन्स। अब पहले के आपको रूल्स परफेक्टली याद हो गए, अब आगे के रूल्स देखते हैं। फॉर मोस्ट नाउन्स दैट एंड इन एफ और एफ ई, चेंज द एफ और एफ ई टू वी एंड एडेड ई एस। अब क्या कहा है, फॉर मोस्ट नाउन्स एंड इन एफ, अगर कोई भी नाउन है वो किसके साथ एंड होता है, एफ के साथ, और एफ ई आता है लास्ट में, लास्ट लेटर क्या होना चाहिए, एफ या एफ ई होना चाहिए, चेंज द एफ और एफ ई टू वी। अब एफ और एफ ई को हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे, और क्या करेंगे उसको, किस में चेंज करेंगे, वी कन्वर्ट इनटू वी एंड एडेड ई एस, क्या ऐड करेंगे, ई एस। लेट्स सॉल्व द, लेट्स सी द गिवन एग्जांपल, लूफ, एल ओ ए एफ, लूफ, राइट, एंड्स विथ एफ, सो एफ वी आर चेंज इट इनटू वी, सो एंड व्हाट वी आर ऐड, वी आर एडिंग ई एस, सो लूव्स। वाइफ एंड विथ, द लेटर इज एंड विथ एफ ई, सो वॉट वी कैन डू, सो एफ ई वी चेंज इन टू वी एंड वॉट वी आर एड ई एस, वाइफ, सो वाइव्स। लाइफ, सो लीव्स। नाइफ, नाइव्स। ओके, हाउ एवर देर आर सम नाउन्स दैट डोंट फॉलो दिस रूल्स। अब कोई कोई नाउन्स ऐसे भी है जो ये रूल्स फॉलो नहीं करते, लाइक शेफ, राइट, सो शेफ्स, सेफ, सेफ्स, बिलीफ, बिलीव्स, रूफ, रूफ्स, प्रूफ, प्रूफ्स, क्लिफ, क्लिफ्स। नाउ सिक्स्थ रूल, द प्लूरल ऑफ सम नाउन्स आर फॉर्म्ड बाय चेंजिंग वन और मोर वॉवल्स इन देम। अगर द प्लूरल ऑफ सम नाउन्स, प्लूरल, अगर कोई प्लूरल नाउन दिया है, आर फॉर्म बाय चेंजिंग वन और मोर वॉवल्स, एक वॉवल नहीं बहुत वॉवल्स, आपको वॉवल्स मालूम है, ए आई ओ यू एस, राइट, अगर मोर वॉवल्स रहे मीन्स डबल ए, डबल आई, डबल ई, राइट, सो हम क्या करेंगे, मोर वॉवल्स इन दैम। फुट, एफ डबल ओ टी, फुट, टू वॉवल्स है, राइट, सो वॉट वी आर डूइंग,
चेंज वन और मोर वॉवल्स इन दैम. फुट का डबल ई, एफ डबल ई टी फीट. मैन, एम ए एन, बट प्लूरल फॉर्म इज मैन, एम ई एन. गोज, जी डबल ओ एस ई, सो प्लूरल फॉर्म इज जी डबल ई एस ई, गीज. राइट, देर आर सम नाउन्स दैट डोंट फॉलो एनी रूल्स वाइल चेंजिंग इन टू प्लूरल. अब बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं जो एक भी रूल फॉलो नहीं करते, लाइक चिल्ड्रन, सो चिल्ड्रन. अगर चाइल्ड है तो चाइल्ड का प्लूरल फॉर्म क्या होगा? चिल्ड्रन. यहाँ एक भी रूल फॉर्म हो रहा है, सी एच वाला, ई एस वाला, एफ वाला, वाई. एनी रूल्स? नो. ऑक्स, ऑक्सन. सम सिंगुलर नाउन्स डू नॉट चेंज इन देयर प्लूरल फॉर्म्स. अब कोई सिंगुलर नाउन्स है, डू नॉट चेंज इन द प्लूरल फॉर्म्स, उसके कोई भी चेंजेस होते नहीं हैं. लाइक सीरीज, सो सीरीज. डियर, हम कहते हैं डियर्स, नो डियर. शिप, सो शिप्स. देर आर सम नाउन्स दैट आर ऑलवेज प्लूरल. कोई कोई नाउन्स होते हैं जो ऑलरेडी प्लूरल्स होते हैं, वो कभी भी सिंगुलर नहीं होते. सो देर आर सम नाउन्स दैट आर ऑलवेज प्लूरल. सीजर्स, ट्राउजर्स, क्लॉथ्स. राइट, लेट्स सॉल्व द एक्सरसाइज. फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट फॉर्म्स ऑफ द गिव नाउन, नाउन्स गिवन इन ब्रैकेट. देर आर 40, मोर देन वन है तो क्या आएगा? चाइल्ड आएगा और चिल्ड्रन, चिल्ड्रन. राइट, देर आर 40 चिल्ड्रन इन माई क्लास. वाइल द शेपर्ड वॉज स्लीपिंग हिज फ्लॉक ऑफ, क्या आएगा? शिप, शिप. रन अवे वाइल द शेपर्ड. मोगली ग्रो अप विथ अ पैक ऑफ वुल्व्स. फोर्थ वन, चिंकू दैट माउस peeped out of the hole to see if the cat was still there. James brushes his, kya aayega? Tooth or teeth twice every day. The cook has a collection of sharp knives. Collection ek hota hai? Nahin, bahut sara collection hota hai. The burglar had क्रैक सर्वल सेफ. तरुण वॉश ऑल हिज हैंकरचीफ्स एंड हैंग देम टू ड्राई. लेट्स सॉल्व द नेक्स्ट एक्सरसाइज. सी, राइट द सेंटेंस बाय चेंजिंग द नाउन्स फ्रॉम प्लूरल्स टू सिंगुलर फॉर्म्स. मेक अदर नेसेसरी चेंजेस ऑल्सो. अब प्लूरल को किस में कन्वर्ट करना है? सिंगुलर में. और जो भी चेंजेस है वो भी साथ में करते जाना है. फर्स्ट वन, द शेल्व्स हैव मैनी बुक्स ऑन देम. सो सिंगुलर फॉर्म इज द शेल्फ. शेल्व्स नहीं, शेल्फ. हैज़ अ बुक ऑन इट. सेकेंड वन, द वुमन टोल्ड द चिल्ड्रन अबाउट देयर चाइल्डहुड एक्सपीरियंस. कोई वुमन है, वो क्या कर रही है? चिल्ड्रंस, बहुत सारे बच्चों को अपने चाइल्डहुड, मतलब जो जब वो छोटी थी, बचपन की बातें कह रही है, एक्सपीरियंस कह रही है. सो करेक्ट इज सिंगुलर में कन्वर्ट करना है. द वुमन टोल्ड द चाइल्ड, चिल्ड्रन का क्या हो जाएगा? चाइल्ड. अबाउट हर चाइल्डहुड एक्सपीरियंस. एक्सपीरियंसेस नहीं, एक्सपीरियंस. नेक्स्ट, थर्ड वन, द पियानोस, सॉरी द प्यून्स सर्व कॉफ़ी एट द मीटिंग्स. मीटिंग्स मीन्स बहुत सारी मीटिंग, बट अब सिंगुलर फॉर्म क्या आएगा? द प्यून सर्व कॉफ़ी एट द मीटिंग्स. प्यून्स कहा है, बहुत सारे प्यून्स बहुत सारी मीटिंग में सर्व कर रहा है कॉफ़ी, बट सिंगुलर नाउन इज द प्यून सर्व कॉफ़ी एट द मीटिंग. फोर्थ वन, द मंकीज आर ऑन द रूफ. सो करेक्ट इज The monkey is on the roof.
सिंगुलर है. द चिल्ड्रन टुक मैनी वाटर बॉटल्स टू द पिकनिक. बहुत सारी वाटर बॉटल. सो सिंगुलर इज द चाइल्ड टुक अ वाटर बॉटल टू द पिकनिक. सिक्स वन द वुमन वॉन्ट टू बोरो टू पेयर्स ऑफ सीजर्स. टू पेयर्स मोर देन वन राइट. द करेक्ट वन इज द वुमन वॉन्ट्स टू बोरो अ पेयर ऑफ सीजर्स. सेवेंथ द शीप इज ग्रेजिंग इन द फील्ड. फील्ड मीन्स वॉज जो खेत होता है उसमें. द करेक्ट आंसर इज द शीप इज ग्रेजिंग इन द फील्ड. देर वेर मैनी डियर इन द डियर पार्क. वहाँ बहुत सारे डियर्स हैं तो सिंगुलर क्या होगा. देर वॉज अ डियर इन द डियर पार्क. हमने क्या ऐड किया है वॉज और ए. देर वॉज अ मैंने रिमूव कर दिया. देर वॉज अ डियर इन द डियर पार्क. द एक्टर्स वेंट इन टू चेंज देयर कॉस्ट्यूम्स. एक्टर्स एक एक्टर की बात नहीं कही है बहुत सारे एक्टर्स की राइट. सो द सिंगुलर फॉर्म इज द एक्टर्स वेंट इन टू चेंज हिज कॉस्ट्यूम. कॉस्ट्यूम्स नहीं कॉस्ट्यूम बिकॉज एक एक्टर एक ही कॉस्ट्यूम पहन सकता है राइट. माई ब्रदर्स बॉट मैनी लोव्स ऑफ ब्रेड. सो द करेक्ट इज माई ब्रदर बॉट अ लूफ ऑफ ब्रेड. आई होप यू ऑल आर अंडरस्टूड. थैंक यू.